तो यार जिस सामान को आप कचरा समझते हो ना वो भी एक बढ़िया चीज़ बनाने में यूज़ आ सकता है। कुछ ऐसा ही हुआ मेरे साथ आज, जब मेरे घर पे आया एक पार्सल और उसमें से निकला बबल रैप। मैंने सोचा क्यों ना आज इस बबल रैप को यूज़ करके कुछ बनाया जाए। तो फिर मैंने इसके ऊपर ब्रश पेन से पेंट करना शुरू कर दिया और इसे शीट पे प्रेस करने के बाद जब हटाया तो इतना बढ़िया प्रिंट आया ना। और फिर मैंने इसको कट करके इसके ऊपर एक बढ़िया सा मोटिवेटिंग थॉट लिख दिया, जिससे ये बन के रेडी था। प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल फॉर मोर सच वीडियोज़।